हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल फॉर्चूना क्लासेस में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CHSL टाइपिंग टेस्ट के बारे में। जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी एडिशनल रिजल्ट है जो कि CHSL का आ गया है, और कोविड-19 के कारण जो CHSL की टाइपिंग थी वो रुक गई थी, और UFM के कारण भी। तो अब वो जो मसला है वो सॉल्व हो गया है, और अब CHSL की टाइपिंग कि अपने डेट भी डिस्कस करेंगे। पहले अपने डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें अपने को मतलब एरर कितने होते हैं, कितना टाइम मिलता है फर्स्ट लिस्ट में, सेकंड लिस्ट में, और कौन से ऐप यूज करने चाहिए टाइपिंग स्किल को बढ़ाने के लिए, अपने सारी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, जो आपकी लिस्ट थर्ड, सबसे अपने पहले लिस्ट थर्ड की बात करेंगे। जो लिस्ट थर्ड है LDC, JSA, PA और SA के लिए, तो दोस्तों उसकी जो लैंग्वेज होती है वो हिंदी इंग्लिश। ये जो लैंग्वेज है ये आपको फॉर्म जब फिल करते हैं ना अपन, तभी अपने को भरवा ली जाती है लैंग्वेज कौन सी अपने चूज करते हैं, तो उसी लैंग्वेज में ही आपको प्रैक्टिस करनी है। अगर आपने हिंदी भरी है तो हिंदी, इंग्लिश भरी है तो इंग्लिश, और वहाँ पे आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा चेंज करने का। और अगर टाइम की बात करें तो दोस्तों टाइम 10 मिनट मिलता है अपने को वहाँ पे, और 10 मिनट मिलता है। हिंदी की अगर बात करें तो हिंदी वालों के लिए 30 वर्ड पर मिनट की टाइमिंग है, मतलब 10 मिनट में आपको वहाँ पर अप्रोक्स 1750 वर्ड के आसपास टाइप करने पड़ते हैं इंग्लिश। और अगर इंग्लिश की बात करें तो 35 वर्ड पर मिनट है। तो दोस्तों ये जो वर्ड होते हैं ये की डिप्रेशन, जैसे 1750 की डिप्रेशन हो गए, तो इनको अगर अपने वर्ड में कन्वर्ट करना चाहें तो अपने 5, जैसे ये 5 की डिप्रेशन का एक वर्ड गिना जाता है। और ये जो होती है ये हार्ड कॉपी पे होती है दोस्तों, कोई ऐप पे नहीं होती। ये नोट पैड या MS वर्ड की तरह, जैसे MS वर्ड में तो अपने को गलतियां शो करता है, पर वहाँ पे अपने को गलतियां शो नहीं करेगा। मतलब नॉर्मल एक पेज होगा, वहाँ पे आपको टाइप करना है, और वो हार्ड कॉपी दी जाएगी आपको, जिसमें आपको वर्ड लिखे होंगे लगभग 2000 के आसपास, 1750 से 2000 के आसपास, और वो आपको टाइप करने हैं। अब अपनी नेक्स्ट लिस्ट की बात करते हैं। तो दोस्तों जो लिस्ट वन है, जो लिस्ट वन की बात करें, जैसे DEO, डाटा एंट्री ऑपरेटर, अगर अपने अदर देन कैट की बात करें, ये लिस्ट फर्स्ट की बात हो रही है जिसकी कट ऑफ सबसे ज़्यादा जाती है। तो दोस्तों उसकी जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश है। ये लैंग्वेज इंग्लिश ही है, इसमें लैंग्वेज चूज करने का ऑप्शन नहीं है। और टाइम आपको 15 मिनट मिलेगा, और 30 वर्ड पर मिनट इसकी स्पीड है, उसी हिसाब से इंक्लूड हो जाएगा। जैसे 15 मिनट टाइम बढ़ा तो थोड़े की डिप्रेशन भी बढ़ जाएंगे। और अगर लिस्ट टू की बात करें तो डाटा एंट्री ऑपरेटर इन कैड में, ये था अदर देन कैड। अब ये डाटा एंट्री ऑपरेटर इन कैड की बात करें, जैसे लिस्ट टू है जिसकी कट ऑफ थोड़ी सी उससे कम जाती है। अप्रोक्स 53 वर्ड पर मिनट की जो स्पीड है वो आपको चाहिए, कि सबसे ज़्यादा स्पीड इसमें चाहिए होती है। लगभग अप्रोक्स आपको मान के चलो कि 3700 से 3900 या 4000 की डिप्रेशन के आसपास आपको वहाँ पे टाइप करने होंगे। मैं आपको आगे बताऊंगा स्पेस इंक्लूड होता है नहीं होता, एरर कितने होते हैं, हाफ मिस्टेक, फुल मिस्टेक, सारी बातें करेंगे अपन आगे। तो दोस्तों अगर फुल मिस्टेक की बात करें तो फुल मिस्टेक में देखिए, देर आर सेवरल केसेस अंडर विच फुल मिस्टेक्स आर डिफाइंड। दीज आर ओमिशन ऑफ वर्ड और फिगर। मान लो हमने कोई वर्ड पूरा कंप्लीट एक वर्ड ही उड़ा दिया, ठीक है, तो वो फुल मिस्टेक मानी जाएगी। जैसे आपको यहाँ पे दिया है, जैसे ओमिशन या वर्ड, वर्ड की बात कर लो, ये आपने यहाँ से ओमिशन ऑफ वर्ड हटा दिया और फिगर सीधा टाइप कर दिया, तो ये आपकी फुल मिस्टेक मानी जाएगी। यहाँ आप जैसे ये देखिए, ये लिखा है सब्सटीट्यूशन ऑफ रॉन्ग वर्ड और फिगर। आपने क्या किया, इस रॉन्ग की जगह पे और कुछ लिख दिया, जैसे गलती से और कुछ, या रॉन्ग की जगह पे ऊपर वाला वर्ड या रॉन्ग की जगह पे टाइप कर दिया, तो ये आपकी पूरी गलती मानी जाएगी, यानी फुल मिस्टेक, पूरा मार्क्स काटा जाएगा। और अगर बात करें एडिशन ऑफ वर्ड और फिगर नॉट फाउंड इन द, जैसे कोई पैसेज में आपको वर्ड नहीं दिया हुआ है, ये तो इसकी जगह पे आपने टाइप कर दिया, रोंग की जगह पे वर्ड। जैसे आपने क्या किया, रोंग वर्ड वर्ड 2 बार टाइप कर दिया, वर्ड वर्ड, तो ये भी आपकी एक फुल मिस्टेक मानी जाएगी। और अगर तो दोस्तों अगर हाफ मिस्टेक्स की बात करें तो हाफ मिस्टेक्स में देखिए आप, स्पेसिंग एरर इफ स्पेस बिटवीन द टू वर्ड्स इज मिसिंग। जैसे आपने ये देखिए एग्जांपल ही दे रखा है यहाँ पे, इट विल बी ट्रीटेड एज हाफ मिस्टेक। जैसे आपने क्या किया, माई नेम है, नेम के बीच में आपने क्या किया, स्पेस नहीं दिया, डायरेक्ट माई नेम लिख दिया,
तो ये आपकी हाफ मिस्टेक गिनी जाएगी दोस्तों। और फॉर एवरी स्पेलिंग एरर कमिटेड ड्यू टू रिपीटिशन, एडिशन, ट्रांसपोजिशन, जैसे एग्जांपल में आपको दे रखा है ओमिशन है एक वर्ड, उसको आपने OMMISSION, जैसे एम को 2 बार टाइप कर दिया तो ये भी आपकी हाफ मिस्टेक गिनी जाएगी। और इन केस ऑफ रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, जैसे आपको बड़ा जी लिखना है, आपने वहाँ पे छोटा जी लिख दिया तो ये भी आपकी हाफ मिस्टेक गिनी जाएगी। और ये वाला है जो ये हिंदी में कोई हिंदी में तो कैपिटल या कुछ वर्ड का होता नहीं है, तो हिंदी में नहीं है, ये सिर्फ इंग्लिश की। अगर अपन बात करें स्पेस की तो स्पेस बिल्कुल इसमें इंक्लूडेड होता है। और दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो मैंने मिस्टेक की थी जिसकी वजह से मैं बाहर हुआ था, मैंने क्या किया कि जो अपने पैराग्राफ चेंज करते हैं ना, जो पैराग्राफ चेंज करते हैं वहाँ पे मैंने चेंज करके टैब नहीं दबाया। ये टैब होता है, ये दोस्तों 3 स्पेस एक साथ होते हैं। अगर आप सीधा पैराग्राफ चेंज करके अकेला स्पेस दबाते हो ना तो आपके मार्क्स कट कर लिए जाएंगे। मैंने क्या किया, टैब दबाने के बाद में वो अपने पैराग्राफ चेंज एंटर करने के बाद में स्पेस नहीं दबाए, ये टैब नहीं दबाया, तो वो मेरी क्या मिस्टेक्स गिनी गई। तो आप ये चीज़ ध्यान रखना कि पैराग्राफ चेंज करने के बाद में आपको टैब जरूर दबाना है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी सी अगर स्पेस हो आगे, कई बार क्या थोड़ी सी स्पेस दी होती है, जैसे देखना आपको पैराग्राफ में मैं आपको यहाँ पे आपको 15 पैसेज हैं, वो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा PDF के, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों अगर बात करें अपन एरर की, तो एरर दोस्तों UR वालों के लिए 5% एरर फ्री होता है और OBC ST वालों के लिए 7% होता है। दोस्तों ये लिस्ट फर्स्ट, लिस्ट सेकंड और लिस्ट थर्ड वालों के लिए अलग अलग है, पर जो मिनिमम है वो 5% जनरल के लिए है, और OBC SC ST वालों के लिए 7% है, और OH VH वालों के लिए 10% है। OH VH वालों के लिए 10% है। दोस्तों अगर टाइपिंग की बात करें कि अपनी इनिशियल टाइपिंग कहाँ से शुरू करें, कैसे टाइप करें, और ये दोस्तों पहले अपनी बात करते हैं कि ये टाइपिंग हो कब तक सकती है। तो दोस्तों ये टाइपिंग की जो डेट है वो अप्रोक्स दिसंबर से पहले आपकी हो जाने की उम्मीद है, क्योंकि आप देख लीजिए स्टेनोग्राफर के भी अभी वो हो गए हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गए हैं। तो कोविड-19 के कारण अब आप सोच रहे हो कि कभी पता नहीं कब होगी और तैयारी ना करें, तो आप तैयारी में लग जाइए अभी से टाइपिंग की, क्योंकि 2 से 3 महीने तो आपको लगेंगे टाइपिंग इंप्रूव करने में अपनी। और रोज लगभग 1 घंटा आप जरूर टाइपिंग कीजिए अपनी। और अगर बात करें दोस्तों शुरू में टाइपिंग कहाँ से शुरू करें, तो सबसे पहले आपको मैं बता दोस्तों, जो आपकी इनिशियल टाइपिंग है वो आपको मैंने जो की थी वो टाइपिंग मीटर करके ऐप है उसमें की थी। उसमें क्या है कि आप हमारे को क्या शुरू में लेसन मिलते हैं, 15 से 20 लेसन मिलेंगे हर कीवर्ड के, और वो क्या धीरे धीरे वो टाइप करते 15-20 दिन में हमारी क्या वर्ड हमारे कीबोर्ड पे सेट हो जाएंगे, ठीक है। और आपको क्या कीबोर्ड लैपटॉप वाला यूज नहीं करना है, आपको कीबोर्ड एक बाजार से खरीद लेना, जो अलग से आते हैं कीबोर्ड है वो आपको यूज करना है, क्योंकि वहाँ पर आपको वही मिलेगा। क्योंकि जो लैपटॉप वाला कीबोर्ड है उसकी कीबोर्ड की कीज बिल्कुल सॉफ्ट होती है, पर वो जो दूसरा कीबोर्ड है उसकी कीज थोड़ी सी हार्ड होंगी, इतनी हार्ड नहीं होती पर थोड़ी सी हार्ड होती है, तो आपको वही यूज करना है। और टाइपिंग मीटर आपको ऐप यूज करना है, और टाइपिंग मीटर से करने के बाद में आपको नोटपैड वगैरह यूज करना है। और नोटपैड में जैसे आपने हार्ड कॉपी से, ये हार्ड कॉपी जो मैंने PDF डाली है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, और इसको आप प्रिंट निकलवा लीजिए चाहे। उसके बाद में आप इसको बाद में थोड़े दिन बाद में आप इसको जैसे नोटपैड पे टाइमिंग लगा के 10 मिनट की आपने टाइप किया, उसको कॉपी पेस्ट किया, MS वर्ड में पेस्ट किया आपको कॉपी करने के बाद में, क्योंकि MS वर्ड में क्या है हमारी मिस्टेक्स भी बता देता है, वर्ड काउंट भी बता देता है। और दोस्तों बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सारी कंप्लीट डिटेल बता दूंगा, कैसे हैंड रखने हैं, कहाँ पे आपको अपना कीबोर्ड में हैंड रखने हैं, और कैसे ये ऐप यूज कर सकते हैं। तो मैं आपको कल या परसों तक एक वीडियो दे दूंगा जिसमें आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। हमारी चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों प्लीज़, और आप मेरी जो भी नेक्स्ट वीडियोज़ हैं आपको सबसे पहले मिल जाएंगे, इसलिए आप बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए। और अगर आपको कोई डाउट है या वीडियो अच्छी लगी तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। और अगर कोई डाउट है तो मैं आपको सारे डाउट आप मेरी नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर दूंगा, तो आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।